Hi friends, good morning. As we have a periodic assessment too, from tomorrow it starts. Tomorrow, and we have our English paper tomorrow. So, as I gave you a chapter poem, elementary school classroom in Islam. Today, let us see what are the different literary devices, yeah, poetic devices, yeah, figure of speech used by the poet in this poem. So, one of you is a poem written by Stephen Scudder. The different literary devices used are, let me tell you first of all the main, throughout the poem you can see metaphor being used. Metaphor, M-E-T-A-P-H-O-R. Many might be knowing what is metaphor. So, metaphor is comparing a thing to another thing. So there are two types of literary devices of comparison. One is simile, in which you use as, like, etc. But without using such words, if you compare two things, it's not as metaphor. So, metaphor, gusty waves. The first line you can see gusty waves. The gusty wave is strong wave which these privileged children, that is children like you, is being denoted as gusty waves. That is, the privileged children are compared to gusty waves, very energetic. These waves are very energetic, so the privileged student children are compared to gusty waves. Yeah, gusty waves are compared to privileged, educated, energetic children. Next is future painted with a fog. You can see the word future, that is second paragraph, fifth line. Futures painted with a fog. Here, the future of slum children has been compared to the fog. You know, fog is dhundhla. Or it is uncertain and unclear. So, it has been compared to us for having fog. The future is compared with, future which is painted with a fog, that means it is very unclear and uncertain. Next, it is sealed in with a lead sky. Next line, the very next line, you can see a narrow street sealed in, closed in with a lead sky. Lead sky is a sky which is not clear. Refers to the dull, so it refers to the dull and grey color of the sky. That is the depressing, sad future of slum children. So, this dullness of sky refers to the depressing, sad future of the slum children. Now, we can see in the same next line, stars of words. Stars of words refers to education or the literature or the works of great, great people like Shakespeare, William Wordsworth, the people, their work. So, that is known as words of stars of word means the different literary works, literature, the works in literature. Now, from fog to endless night, that is in the very next paragraph, fourth line you can see, from fog to endless night. Already you know what is fog, and it is unclear. That is a future of the children, slum children, that can go from bad to worse. Fog is like an andhera vision, that refers to bad to worse future of the slum children. Now next, the very next line, bare skin peeled through by bones, refers to the thin body of the slum children. Their body, their bones we can see, so it refers to the, it means the slim body of the slum children. Now we can see the second last line. Let their tongues run naked into books. That means the act of permitting slum children to experience the good things of life. What are things the children like you are experiencing? So let the children of slum also experience the same thing. So that is the act of permitting the slum children to experience the better things of life. That privileged slum children. Now the last line, there is a metaphor. Language is sun, refers to the history where language is the sun refers to the privileged section of the society, privileged, educated section of the society, that is same people like you, that is refers to the privileged, educated children.
ओके ये हिस्ट्री उस लैंग्वेज इज द सन रेफर्स टू द एजुकेटेड प्रिविलेज सेक्शन ऑफ द सोसाइटी. दिस आर द मेटाफोर यूज इन द पोएम. सो लेट्स अनदर वे ऑफ कंपेयरिंग थिंग इज सिमिली. हियर वी लेट्स सी वेयर आर सिमिलीज आर यूज. सो सिमिली इज comparing with the words like as, etc. So we can see in the very second line, these children are like rootless weeds. So comparison done is using word like. The simile is the children are being compared to weeds. Now like bottle fits on stones. You can see the third paragraph, bottles, fifth line, but the sixth line, like bottle fits on stones. Here also comparison done with the use of like. Then now, in the third line of last paragraph, shut open their lives like catacombs. उनका घर और स्कूल catacombs जैसा बन गया. Catacomb मतलब underground cemetery, underground burial chamber को कहते हैं catacombs. So their lives are compact. अगर इस तरह हो जाएगा तो उन लोगों का life या घर और स्कूल हमेशा कैटेगॉर्स जैसा है. सो दीस आर द सिम्बलीज यूज हियर. इमेजिन, इमेज इज इमेजिनरी, व्हाट आर इट इमेज इज मतलब आपको मन में इमेज दैट इज क्रिएट इमेजेस. मन में इमेजेस लाना. देखो पोएट लिखते समय पोएट ने कुछ इमेजेस लाया हो इसमें, उसकी वजह से रीडिंग करने वालों को वो इमेज दिमाग में आएगा. दैट इज वे डाउन. आपको देख सकते हैं थर्ड लाइन वेट डाउन हेड सुनते ही आपको इमेजिनेशन आएगा वो बच्चे का सिर झुक गया है. तो दैट इमेजिनेशन आपको सिर्फ मन में लाया था इमेजरी. तो ये वेट डाउन मीन्स रेफर्स टू द बर्डन ऑफ पॉवर्टी. वो बच्चे के ऊपर पॉवर्टी का बर्डन का इमेजिनरी फीलिंग आ रहा है, इसलिए वो सिर झुका रहा है. दैट इज इमेजरी ब्रॉट देयर. नेक्स्ट है पन. PUN मतलब एक ही वर्ड का अलग अलग मीनिंग. जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने जो थर्ड पोएम है उसमें आर्म्स लिखा है. आर्म्स हाथ के लिए भी बोलते हैं, वेपन के लिए बोलते हैं. आर्म्स उस लिटरली मीनिंग एक है और फिगरेटिव मीनिंग दूसरा. तो इसमें टू डिफरेंट मीनिंग ऑफ ए वर्ड दैट इज पन. ओके. Reciting his father's gnarled disease. आप देख सकते हैं फोर्थ फिफ्थ लाइन में reciting his father's gnarled disease. जैसे मैंने आपको समझाया था असल में वो बुक्स पढ़ रहा है बट उसके बॉडी से हमें उसका पीढ़ियों से उसका फादर या उसका जनरेशन किस तरह का पीढ़ी किस तरह का प्रॉब्लम फेस किया उसको देख सकते हैं. उस बच्चे का बोन्स वगैरह ट्विस्टेड है तो इससे हमें दिखा सकते हैं कि वो बच्चे तो पढ़ रहे बट उससे झलकता है उसका फैमिली लुक कैसे पॉवर्टी फेस किया. सो द बॉय इज रिसाइटिंग लेसन दैट इज अ लिटरल मीनिंग ऑफ दैट बट सिग्रेटिव इज दैट ही इज मोर प्रोबेबली डिपिक्टिंग दिखाना डिपिक्टिंग हिज फादर्स डिसीजेस. एक तो बच्चा लिटरल मीनिंग है कि बच्चा पढ़ रहा है बट उस बॉडी में से जो डिपिक्ट हो रहा है बाहर दिख रहा है उसका फैमिली का बीमारी. तो लिटरल मीनिंग है और पोएम रीड कर रहा है डिसाइड कर रहा है बट फिगरेटिव मीनिंग है कि उसका बॉडी को देख रहा हमें वो वीडियो से जो उनका फादर वगैरह जो बीमारियाँ फेस किया या जो ट्विस्टेड बोन का वगैरह था वो दिखता है. सोर थ्री दैट इज सेकेंड पैराग्राफ सेकेंड वर्ड सोर थ्री. तो आपको मालूम है द लिटरल मीनिंग है द नेग्लेक्टेड वॉल्ड. जो वॉल्ड एक बार पेंटिंग किया वो नेग्लेक्ट किया गया है बट द फिगरेटिव मीनिंग है a dismal place, a bad place, a very sad place where all the dreams are broken, shattered. एक ऐसा जगह जहाँ पे बच्चों का dreams shattered हो रहा है, clear नहीं है, very vague है. वो दिखाते हैं ये क्या बोलते हैं sorrow. Let's say let sky. अरे second paragraph का second last line में let sky है. Literally it means sky polluted with एयर पोल्यूशन की वजह से ये इंडस्ट्रियल वेज की वजह से पोल्यूटेड स्काई बता रहे उधर बट फिगरेटिव मीनिंग है स्काई दैट डज नॉट प्रोवाइड अपॉर्चुनिटीज. एक क्लियर स्काई नहीं है, एक
लेट्स कैन मतलब द स्काई इज नॉट क्लियर, फिगरेटिव मीनिंग है कि विच डज नॉट प्रोवाइड एनी अपॉर्चुनिटीज फॉर द सन चिल्ड्रन। नाउ लास्ट एक इट्री डिवाइस है सिंपल। सिंपल मतलब क्वाइट यूजेस समथिंग ऐसे सिंपल है, सिंपल के रूप में कुछ यूज करते हैं। जैसे स्क्विरल्स गेम आपको मालूम है फर्स्ट पेज पैराग्राफ में लास्ट लाइन में स्क्विरल्स गेम है, तो समथिंग दैट हेल्प्स अ चाइल्ड ग्रो वो सिंपल है। एक सिंपल एक निशान है, एक सिंपल है क्या है फॉर द चाइल्ड एस्केप। तो सारा बच्चे ऐसे बट एक बच्चे ऐसा नहीं है, दैट इज गोइंग द पॉइंट यूज इज वन थिंग यूजली ए फिजिकल ऑब्जेक्ट टू रिप्रेजेंट समथिंग एल्स, एक चीज़ को किसी और को रिप्रेजेंट करने के बारे सिंपल। तो इधर स्क्विरल्स गेम मतलब समथिंग दैट हेल्प्स द चाइल्ड टू एस्केप द बैड सराउंडिंग्स। तो ये स्क्विरल्स गेम क्या है, बच्चों को रियलिटी अपना अपना बुरा कंडीशन से बचने का एक सिंपल है। नेक्स्ट इज सिविलाइज्ड डोम, आपको सेकेंड पैराग्राफ में देख सकते हैं सिविलाइज्ड डोम, दैट इज सेकेंड लाइन में, दैट इट सिंपलाइजेस ए डेवलप्ड वर्ल्ड, एक डेवलप्ड वर्ल्ड का सिंपल देते हैं। सिविलाइज्ड डोम मतलब इस सम चिल्ड्रन से दूर एक सिविलाइज्ड वर्ल्ड का सिंपल है। ओपन हेडेड मैप वो भी एक सिंपल है, पावरफुल एंड प्रिविलेज लोगों का सिंपल, एक पावरफुल और प्रिविलेज दुनिया दिखाता है। मैप विद स्लम्स एज बिग एज डूम, डूम मतलब द ग्रिम डिप्रेस्ड लाइफ ऑफ स्लम चिल्ड्रन, और इसमें मैप विद स्लम्स एज बिग एज डूम का मतलब है इस स्लम चिल्ड्रन का दुनिया जो वेरी डिप्रेस्ड है, उसका सिंपल है वो। नेक्स्ट इज फॉग, फॉग आपको मालूम है फॉग ही या फॉग दो तीन जगह यूज किया, फॉग हमेशा इस पॉइंट में सिंपल ऑफ ब्लीक एंड अनक्लियर, अनक्लियर चीज़ों का, धुंधला चीज़ों का विच इज नॉट क्लियर, ऐसे के लिए जैसे फॉगी स्काई या फॉगी दुनिया फॉगी है बोलेगा तो द वर्ल्ड विच इज नॉट क्लियर, हमेशा अनक्लियर दुनिया, ब्लीक दुनिया। शिप्स एंड सन, शिप्स एंड सन भी देखो, शिप एक एडवेंचरस चीज़ है, ब्यूटीफुल लैंड का और ब्यूटीफुल दुनिया के बारे में दिखा रहे हैं, दैट्स सिंपल है शिप और सन एक ब्यूटीफुल वर्ल्ड का। स्लैग हीप्स, स्लैग हीप्स मतलब जो वेस्ट का ढेर, जो इंडस्ट्रियल वेस्ट वगैरह का जो कई जगह पे इकट्ठा करके हुआ ढेर रखे रखा है या हीप में रखा है इंडस्ट्रियल वेस्ट, इसका सिंपल करते हैं। विंडो आपको मालूम है उधर इस चैप्टर में फर्स्ट पैराग्राफ में ही विंडो बता रहा है, विंडो फर्स्ट में नहीं सेकंड पैराग्राफ में, दिस द विंडो ऑफ द स्कूल, विंडो ऑफ द स्कूल रियल विंडो नहीं है, सिंबल ऑफ विंडो मतलब जहाँ से वो देखेगा तो उसका दुनिया हमेशा बुरा ही दिखता है। विंडो ऑफ स्लम क्लासरूम विच डू नॉट गिव अपॉर्चुनिटीज, तो विंडो ऑफ स्लम चिल्ड्रन उस विंडो स्कूल का जहाँ से वो देखेगा तो बाहर कोई किसी तरह का अपॉर्चुनिटी या किसी तरह का पॉजिटिविटी नहीं दिखता। फिर अगला है ग्रीन फील्ड्स, आपको लास्ट पैराग्राफ में मिलेगा ग्रीन लीव्स या गोल्ड सैंड, ये सब कलर ऑफ हैप्पीनेस दिखाता है। ग्रीन फील्ड जहाँ बच्चे हमेशा खेलना चाहते हैं, दिस इज ए सिंपल ऑफ हैप्पीनेस, नेचर एंड गोल्डन अपॉर्चुनिटीज, नेचर के साथ खेलना ये सब लाइफ का गोल्डन अपॉर्चुनिटीज है। अगला है वाइट एंड ग्रीन लीव्स, आपको मालूम है वाइट लीव्स मतलब एजुकेशन को सिंपल करता है, का ग्रीन लीव्स मतलब नेचर से जुड़ा होना, दैट इज लीव्स फ्रॉम बुक्स एंड नेचर, नेचर भी हमें बहुत सारा चीज़ें सिखाते हैं तो नेचर से जुड़ा रहना वो है ग्रीन लीव्स। रन श्योर क्लियर स्काई के नीचे को सिंपल करते हैं रन श्योर, एक्सपीरियंस द रिच कलर ऑफ द ब्लू वेव्स, तो क्लियर स्काई के नीचे एक अच्छा दुनिया में खेलने का सिंबलाइज करते हैं रन श्योर। लास्ट सन, वेरी लास्ट वर्ड ऑफ द पोएम, सन आपको बताते हैं इट इज अ सिंबल ऑफ एनलाइटमेंट, क्लैरिटी, क्लियर चीज, रोशनी मतलब पावरफुल एनर्जेटिक क्लियर चीज को सिंबलाइज करते हैं सन। नो आपको इस चैप्टर में आपको बहुत इजीली मालूम है, रेपिटेशन हुआ है कई कई जगहों पे, दैट इज ब्रेक को ब्रेक टिल दे ब्रेक, इसमें ब्रेक वर्ड का रेपिटेशन हुआ है एंड फर्स्ट टू वर्ड्स फार फ्रा फा उसमें भी रेपिटेशन हुआ है। सो दीज आर द लिटरेरी डिवाइसेस यूज्ड इन द पोएम
एंड एलिमेंट्री स्कूल क्लासरूम इन इस्लाम। तो आप लोगों को इसमें किसी तरीके को ऑलरेडी मैंने आपको भेजा है सब सारा लिटरेसी डिवाइसेस, फिर मैंने एक और बार क्लियर किया है। तो इफ़ यू हैव एनी डाउट इन एनी ऑफ दी थिंग्स दैट आई हैव एक्सप्लेन टू यू, यू आर वेरी फ्री टू आस्क। ओके, थैंक यू, हैव ए वेरी नाइस एग्जाम टुमारो। थैंक यू।